डेट और टाइम बार बार चेंज होना। इसके लिए जैसे इसमें 2004 दिखा रहा है, उसको हम सॉल्यूशन क्या कर सकते हैं। DVR की डेट चेंज होने के दो ही मतलब होते हैं, जैसे कि उसका सेल ख़त्म होना या फिर डेट चेंज नहीं कर पाना। सबसे पहले हम DVR का एक बार डेट देख लेते हैं सेट करके। उसके बाद फिर DVR को ओपन कर लेते हैं। DVR ओपन करने के बाद देखते हैं कि उसमें एक छोटा सा सेल लगा हुआ है, जिसको 3 वाट का होता है। इसको हटाते हैं और इसकी जगह पे एक दूसरा नया सेल लगा देते हैं। दूसरा नया सेल लगाते ही अब एक बार स्क्रीन पर चलते हैं और देखते हैं टाइम सेट करके। टाइम सेट करने के बाद अब हमने इसकी डेट और टाइम सेट कर दिया। अब एक बार इसको बंद और चालू करके देख लेते हैं। DVR ओपन होने में थोड़ा टाइम लेता है। एक बार लॉक खोल के ये चेक कर लेते हैं कि बंद करने के बाद DVR चालू करने के बाद क्या डेट चेंज हुई कि या नहीं। तो ये देखिए, DVR ऑफ होने के बाद में भी डेट और टाइम चेंज नहीं हुआ। तो दोस्तों, DVR का सेल बदलने के बाद